सो गाइस कैसे हो आप लोग। गाइस इस वीडियो में देख सकते हो गाइस आगे भी डालने वाला हूँ ट्रेनिंग वाला टायर स्प्लेंडर प्लस में। तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए, बहुत मजेदार होने वाला। तो मोट कार्ड खोलेंगे, टायर खोलेंगे, बिल्कुल टायर आपको फिट करके दिखाने वाला हूं। गाइस देख सकते हो जो पीछे टायर लगा हुआ है डल्को का, वो भी ट्रेनिंग वाला टायर डाला हुआ। पर आगे आजकल चल रहा है टीवीएस का प्लेन गुडी, सबसे खतरनाक टायर बनने वाला है। फिट करके आपको एंड तक दिखाने वाला हूं। तो वीडियो पूरा कंप्लीट एंड तक देखिएगा, फिर आपको समझ आएगा। कि आपको हम बता दूं कि हमारे चैनल पे एक ऑफर चल रहा है, चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो इस तरह का टायर आपको फ्री दूंगा, गिव अवे करने वाला हूँ। तो देख सकते जो पहला नंबर सब्सक्राइब करेगा उसको आपको एक टायर फ्री देने वाला हूँ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर ले इनाम पाने के लिए, टायर पाने के लिए। जरूरी नहीं है आप सब्सक्राइब करो तो ही बाइक का टायर मिलेगा। आपके पास एक्टिवा हो, आपके पास बाइक हो, आपके पास कार तो नहीं हो, सिर्फ मोटरसाइकिल स्कूटर में टायर फ्री देने वाला हूँ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले कि सिर्फ टायर से रिलेटेड हर तरह की जानकारी आपको देते रहता हूँ। सिर्फ हमारे इंडिया का नंबर और हमारा चैनल देख सकते हो। गाइस टायर खोल लिया हूँ, अब लेके चलता हूँ हमारे अपने दुकान पे। किसी दुकान पे लगा हुआ था, मॉडिफाई हो रहा था, सिर्फ हम टायर डाल के आपको दिखाने वाला हूँ। तो अगले को उसके दुकान खोल के अपने दुकान पर लेके आ गया हूँ। भाई गाइस देख सकते हो जो टायर बड़ा वाला वो भी साइड में खोल के रख लिया हूँ, अब इस पर डालने वाला हूँ। तो सारा खतरनाक हो रहा है। देख सकते हो हमारे पास शोरूम में आ गया हूँ। हमारे पास अलाउ बिल भी बहुत बढ़िया बढ़िया डिजाइन लगा। अगर आपको अलाउ बिल का वीडियो चाहिए तो आप प्लीज़ कॉमेंट करें कि अलाउ बिल के ऊपर वीडियो बनाए। हमारे पास अलाउ बिल काफ़ी बढ़िया बढ़िया डिज़ाइन है, सारा चीज़ आपको स्पेशली अब दिखाऊंगा। मतलब एस वाला डिज़ाइन, मर्सिडीज वाला डिज़ाइन, हार्डर वाला डिज़ाइन, सब डिज़ाइन हमारे पास पड़ा हुआ है। तो बस वीडियो पूरा एंड से आप देखिए, पूरा शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप देख सकते हो देखो बिल कितना हमारे पास खतरनाक खतरनाक डिज़ाइन है, और हमारे पास टायर से रिलेटेड हर तरह की जानकारी आपको देते रहता हूँ। तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो वीडियो पूरा एंजॉय देखें।
ਇਹ ਜਲੰਧਰ ਵਾਲਾ ਉਹ ਵੀ ਪਵਾਇਆ ਕਿੰਨੇ ਦੇ ਭਾਈ ਥੋੜਾ ਭਾਈ ਰੱਖਦਾ ਉਹਦਾ ਹੈਗਾ ਬੰਦਾ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਚੱਕਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰੂੰਗਾ ਚਾਕ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਘੁੰਮਾਂਗੇ ਐ ਪਾ ਦੀ ਉਹਨੇ हाँ वही पिछला सीट लगा दी